दोस्तों, मैं हूं प्रियंका। मेरे चैनल बॉर्न हंगरी में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूं ब्रेड बॉल्स। आशा करती हूं ये रेसिपी आप लोगों को पसंद आएगी। आइए अब हम देखते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स। इसके लिए हमें चाहिए तेल, बॉइल्ड आलू, पानी, नमक स्वाद अनुसार, मटर, लहसुन, हरी मिर्च, टमाटो सॉस, काजू, अदरक, लाल मिर्चा पाउडर, गोल मिर्चा पाउडर, जीरा पाउडर, हल्दी पाउडर, ब्रेड, गरम मसाला पाउडर। चलिए अब हम ब्रेड बॉल्स बनाना शुरू करते हैं। पहले हम पैन लेते हैं, इसमें अब हम तेल डालेंगे। थोड़ी देर के लिए हम इसे गर्म होने देंगे। गर्म हो जाने पर हम इसमें हरी मिर्च, अदरक और लहसुन डालेंगे। अब हम इसे थोड़ा मिलाएंगे। उसके बाद हम इसमें मटर और हल्दी डालेंगे। अब हम इसमें आलू डाल के मिलाएंगे। उसके बाद हम इसमें गरम मसाला और लाल मिर्चा डाल के मिलाएंगे। उसके बाद हम इसमें गोल मिर्चा, काजू, जीरा पाउडर, नमक स्वाद अनुसार डाल के मिलाएंगे। और हम इसे तब तक मिलाएंगे जब तक ये पक के तैयार ना हो जाए। अब हमारा मसाला तैयार हो गया है। अब हम इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं। सबसे पहले हम ब्रेड के कोने के हिस्से को काट लेते हैं। अब हम पहले ब्रेड को पानी में भिगोएंगे और मसाला को भरेंगे और इसे गोल आकार देंगे। ये बॉल तैयार हो चुका है। अब हम इसे फ्राई करेंगे। इसलिए हमें चाहिए पैन, उसमें हम तेल डालेंगे, इसे गर्म होने देंगे। जब हमारा ये तेल अच्छे से गर्म हो जाए हम उसमें बॉल्स को डालकर डीप फ्राई करेंगे। और ये हमारा ब्रेड बॉल्स तैयार है। जैसा कि आपने देखा, इसे बनाना बहुत ही आसान है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।